बसमिल उम्मीद करती हूँ कि आप ठीक होंगे तो आज मैं बनाऊँगी आलू की फिंगर कौड़े तो ये मैंने आलू काट के रख लिए और अच्छी तरह वाश करके रख लिए कि काले ना पड़ दें और ये ली है थोड़ी सी पालक और ये लिया है प्याज के लच्छे ये प्याज मैंने लच्छे काट के रखे हुए हैं तो सबज़ मिर्चें काट के रखी हैं ये सबज़ धनिया और ये मसाले तो ये बेसन तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं मिक्स करने के लिए तो सबसे पहले मैं आलू शमड़ करूँगी रहीम ये सब चीज़ें मैंने धो के रखी हुई थी धनिया प्याज सब्ज़ मिर्चें आधा कप आटे का लिया है मैदा भी डाल सकते हैं लेकिन मैंने आटा डाला लिया है हाफ टी स्पून जीरा कुटा हुआ हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर वन टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च डेढ़ टी स्पून मैंने लिया है खुश्क धनिया पाउडर जिसमें सब चीज़ों को मिक्स कर देंगे मिला देंगे रमज़ान शरीफ़ के लिए ये रेसिपी बहुत ज़बरदस्त है आप ज़रूर बनाइएगा बना के तो ऐसे करके ये मैंने मिक्स कर ली है अच्छी तरह और आटा और बेसन मिक्स हो गया तो अब इसमें ना पानी नहीं डालेंगे जब ये स्टोर करनी है ये मसाला स्टोर करना है तो ऐसे ही जैसे ये बनाया है ना इसी डब्बे में डाल के तो फ्रिज में रख दें नीचे वाले खाने में फ्री बर्फ़ वाले खाने में नहीं रखना नीचे वाले खाने में रखना है आठ दिन दस दिन ये चल सकता है जब अफतारी का टाइम हो पंद्रह मिनट पहले इसे निकालें निकाल के नमक डालें नींबू जूस डालें और मीठा सोडा डालें मिक्स करें पानी डाल के मिक्स कर लें पकौड़े बनाएँ और बहुत ही ज़बरदस्त और झटपट सी ये रेसिपी बनने वाली है रमज़ान शरीफ में और टाइम बहुत ही कम लगता है इसको ये मैंने नमक डाल ज़रूरत नमक डालेंगे और ये डालेंगे वन फोर टी स्पून मीठा सोडा डालेंगे और ये डालूंगी मैं एक चम्मच नींबू का जूस उसमें फिर डालूंगी पानी पंद्रह से बीस मिनट के लिए फ्रिज में रखूंगी ये पंद्रह मिनट हो गए मसाले को रखे हुए तो अब डाल देंगे। कौड़े तो हो गए हमारे अब इसको निकाल लेते हैं तो ये देखें माशाल्लाह से ज़बरदस्त ये देखें क्रिस्पी बाहर से क्रिस्पी अंदर से सॉफ्ट और एक मैं तोड़ के भी दहाती हूँ ये देखें वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल पे सब्सक्राइब कर दें साथ ही बेल के बटन को प्रेस कर दें कि मेरी हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे मिलते हैं फिर अगली वीडियो के साथ अल्लाह हाफिज़